हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP क्लिनिक एंड न्यूज चैनल के अंतर्गत। आज का खास वीडियो कुछ अलग हटके होगा। जो रोज का वीडियो मेरा आता है आप सभी जानते हैं। आज के खास वीडियो में हम चर्चा करेंगे खांसी, एस्नोफिलिया, बंक्राइटिस, दम्मा, गला बहना और ये साथ साथ में ओल्ड फीवर यानी पुराना बुखार। हमेशा आप कमज़ोर थके थके रहते हैं तो इसकी हम चर्चा करेंगे। ये आपको ये अस्थमा हो गया, तरह तरह का आप इन्हेलर लेते हैं, सांस आपका नहीं लिया जाता है तो आपको खांसी हो गया। कितना भी उपाय कर ले, थोड़ा सा भी फल खा ले, ठंडा खा ले, दही खा ले तो आपको आफत आ जाएगी। थोड़ा मौसम बदल जाए तभी भी आफत आ जाएगा। और दम्मा के रोगी तो सुबह में ज़्यादा उनका बढ़ जाता है और 4-5 बजे 6 बजे उनका खांसी सुबह में इतना ज़्यादा रहता है कि सुबह में उठ करके एक घंटा लोग खांसते हैं, उसके बाद में धीरे धीरे कम होता है। यदि आपको स्टेथोस्कोप से इससे चेस्ट को चेक करने पर चोई का आवाज़ आता है, साए साए का आवाज़ आता है, तो इस टाइप के बीमारी का इलाज होम्योपैथिक में बहुत अच्छा है। ऐसे अस्थमा का जो दवा होता है बलाटा ओरिएंटा, वो बेहतरीन दवा के अंतर्गत आता है। आप देख सकते हैं बलाटा ओरिएंटा जो होम्योपैथिक में दवा बनता है वो तेलचट्टा से बनता है। बलाटा ओरिएंटा आप देख सकते हैं, बलाटा ओरिएंटेलिस इसका पूरा नाम लिखा रहता है। यदि दम फूले आपका तो इसको आप प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त भी बहुत सारे दवाइयाँ का प्रयोग करनी पड़ती है, तब जा कर के बीमारी आपका ठीक होता है। और इसमें ये कॉकरोच, इससे आप इन्हीं लोगों से ये दवा बनता है। तो बलाटा ओरिएंटा एक प्रसिद्ध होम्योपैथिक का दवा है और इसका अपना लक्षण बता करके इस पर आप सलाह ले सकते हैं। दम फूलने में यानी दम्मा में बहुत ज़्यादा काम करता है। ऐसे तो दवा बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपको यदि खांसी है, एस्नोफिलिया बढ़ गया, दम फूलते रहता है, हमेशा खांसते रहते हैं, खांसी ठीक होने का नाम ही नहीं लेता है, हर उम्र में देखने में आता है, ओल्ड अवस्था में होने लगता है, हमेशा कफ बनते रहता है। तो इस सब बीमारियों का इलाज जो है होम्योपैथिक में बेहतरीन ढंग से हो जाता है। यानी किसी भी तरह का पुराना से पुराना खांसी है, बच्चा को भी हो सकता है और नौजवान को, बूढ़े, महिला और सभी को ये बीमारी लग जाता है। तो यदि आपको दही लेते ही बुखार लग जाए, खांसी आ जाए, एलर्जी हो जाए, खांसने छींकने लगे, थोड़ा सा भी फल खा ले तो प्रॉब्लम होने लगे। ऐसे कई लोगों को टीबी रहता है, टीबी में वजन 2-4 महीना में ज़्यादा गिर जाए, वजन ज़्यादा गिरने लगे तो टीबी का पहचान है। और सुबह में लूज मोशन का शिकायत होता है, हमेशा पेट आपका सवेरे में क्या होगा, दस्त लगेगा। आप सोच रहे होंगे सुबह में दस्त इतना क्यों लगता है, तो टीबी के मरीज को सुबह में मॉर्निंग डायरिया होता है। मॉर्निंग डायरिया इज कॉल्ड ट्यूबरकुलोसिस। ये लक्षण कहीं नहीं कोई बताएगा
किसी को भी सुबह में दस्त होता है तो टीबी की पहचान है। तो खांसी नहीं छूटता है, रेजिस्टेंस पावर आपका कम हो गया है और कुछ भी खा लेते हैं तो खांसी आपको लगातार होने लगता है। थोड़ा सा भी फ्रिज का पानी पी लिए, ठंडा पानी पी लिए, ठंडा गर्म का असर हो गया, यानी हमेशा आपको बिना इन्हेलर का काम नहीं चलता है। यदि इन्हेलर आप लेंगे तो ब्लड प्रेशर भी धीरे धीरे बढ़ने लगता है और नेचुरल जो दवा है लक्षण के अनुसार, होम्योपैथिक में क्या है, लक्षण जो है उसके अनुसार दवा चलेगा तो जड़ मूल से ठीक हो जाएगा। कफ क्योर 5+, खांसी, एस्नोफिलिया, बंकराइटिस, दमा, गला बहना। बहुत लोगों का होता है गला हमेशा बजा रहता है, साउंड ही उनका क्लियर नहीं आता है, लगता है कि एक दिन उनका गला जो है सदा के लिए बैठ जाएगा। तो यदि आपको ऐसा फील होता है, हमेशा छाती में जकड़न रहता है और छाती आपका जो है हमेशा किसी किसी का कफ से भी घर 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 की आवाज़, चोई चाय की आवाज़ आते रहता है, तो जो होम्योपैथिक ट्रीटमेंट चलेगा इससे आपको ठीक हो जाएगा। दवाइयों तो अन्य बहुत सारा है, इसमें सेनेगा होता है, थोड़ा कफ को पतला कर देता है, जस्टिसिया होता है, लेकिन इससे आपको कुछ लेना देना नहीं है। ये अपना लक्षण बताइए और सीधे अपना ट्रीटमेंट लीजिए घर बैठे ऑनलाइन, या क्लिनिक पर आकर भी आप मिल सकते हैं। पुराना से पुराना खांसी है, दमा है, एस्नोफिलिया है, ब्रोंकाइटिस है, आपका गला बच गया है, ठीक होने का नाम नहीं लेता है, हर तरह का आपको दवा आपका चल चुका है, हर तरह का इंजेक्शन टैबलेट का भी प्रयोग कर लिए हैं, खांसी आपका कभी गया ही नहीं, इस ढंग के मरीजों के लिए आपको होम्योपैथिक दवा बेस्ट रहता है। यदि बुखार आपको लगातार रहे और साथ में इसमें पेट में भी खराबी को ले सकते हैं, पेट हमेशा खराब रहे आपका, बुखार भी लगातार रहे, ठीक होने का नाम न ले, भूख लगातार ठीक रहने के बाद भी सेहत न बने, भूख हमेशा आपको कम लगे और किसी किसी को अत्यंत ज़्यादा भी लग जाता है, टीबी रिपीट हो जाए, MDR मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस, टीबी की दवा आप लिए हैं फिर टीबी दोबारा रिपीट कर जा रहा है, तो ऐसे मरीज को हम मात्र आपको 1 से 2 महीना में, टीबी बहुत सारे मरीज जो हैं 1 से 2 महीना में ही ठीक हो जाते हैं टीबी के मरीज। तो होम्योपैथिक में जो है टीबी का इलाज करना बहुत आसान है, अधिकतर मरीज इसमें ठीक हो जाएंगे बिना किसी साइड इफेक्ट का। तो आपको बहुत दिनों से गला साए साए कर रहा है, गला बैठा हुआ मालूम हो रहा है और ठीक नहीं हो पा रहा है, तो अपना व्हाट्सएप नंबर पर अपना समस्या को बता सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9880175753 यानी 980 1757 533 पर आप राय ले सकते हैं। खांसी बहुत जल्द दवा का असर होता है, तुरंत जादू करेगा, एकदम लगेगा कि आपको जादू कर दिया। बार बार जिनको खांसी हो जाता है, खांसी से वो हमेशा परेशान रहते हैं, बहुत बड़े बड़े डॉक्टर से दिखाए हैं, अच्छे अच्छे सिरप पी लिए हैं, हर तरह का सिरप का प्रयोग कर लिए हैं, उसके बाद भी आपका जस का तस बना हुआ है, बुखार अंदर में ठीक होने का नाम ही नहीं लेता है और खांसी जबरदस्त 1 घंटा 2 घंटा लगातार खांसते रहते हैं। कई लोग तो दिन भर खांसते रहते हैं, खांसी इतना कि छाती पकड़ ले, लगता है कि जान निकल जाएगा। तो ऐसे मरीज के लिए एक आप इन्हेलर का प्रयोग कराते हैं तो आप उसको आदी हो जाएंगे जिंदगी भर के लिए। और इसमें यौन क्षमता बिल्कुल ख़त्म हो जाता है इस सब बीमारी से, तो वो भी सब धीरे धीरे यौन क्षमता भी वापस आने लगेगा। कई प्रकार के बीमारी होने के कारण खांसी से संबंधित रिलेटेड दमा,
यदि यौन क्षमता लगातार घट रहा है तो इसको समय रहते ठीक कराना जरूरी है। ये यौन क्षमता को प्रभावित कर देता है। खांसी, एस्नोफिलिया, ब्रोंकाइटिस, गला बहना, कई लोग बोलते हैं तो उनका आवाज़ बैठा हुआ मालूम पड़ता है और आपके सेहत के लिए ठीक नहीं है, स्मार्टनेस के लिए ठीक नहीं है, बोलने में भी आपको अच्छा नहीं लगता है। कई बच्चे ऐसे हैं जिनको बड़ी भयंकर खांसी हुआ करता है, उनको हमेशा खांसते रहते हैं। इलाज यदि उनका भी नहीं किया गया तो हार्ट डिजीज या अन्य फेफड़े के क्रोनिक डिजीज का शिकायत आपके बच्चे हो सकते हैं। तो यदि बहुत आप इलाज करा लिए हैं, हर प्रकार के डॉक्टर से दिखा लिए हैं, तो हमारी भी रिसर्च दवाइयाँ कई प्रकार की होती है। कफ क्योर 5+ जो दवा है बेहतरीन ढंग से काम करता है, पुराने से पुराने दमा खांसी को ठीक करने का क्षमता रखता है और गला बजना में तो तुरंत असर करता है और एक ही बीट में और सेकंड में वो काम करता है और वो भी अस्थायी रूप से जड़ से। यदि काम नहीं कर रहा है तो समझिए कि आपका हार्ट से संबंधित आपको खांसी और अस्थमा, दम फूलने का जो शिकायत है हार्ट के कार्डियक प्रॉब्लम की वजह से हो रहा है। तो ऐसे ज़्यादातर जनरली आपको चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से ही होता है। तो आप पुराना खांसी हो गया है और आपको ठीक होने का नाम नहीं लेता है, बार बार बहुत सारे दवाइयाँ लेनी पड़ती है और वो भी साइड इफ़ेक्ट होता है। बिना साइड इफ़ेक्ट का आपको दवा दिया जाएगा, ऑनलाइन घर बैठे या क्लिनिक पर आकर उसे ले सकते हैं, मंगवा सकते हैं। किसी भी तरह का कोई परेशानी नहीं होगी। तो पुराने खांसी दम्मा के जो भी मरीज हैं ठीक नहीं हो पा रहे हैं, कई लोग तो इलाहाबाद के में जाकर मछली में दवा खाते हैं, कहाँ कहाँ जाते हैं, क्या क्या करते हैं। यदि ठीक नहीं होता है तो एक बार जरूर संपर्क करिए। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और जरूर इस सब बीमारी ठीक होगा। आज के खास वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।